देखिए फ्रेंड, अगर आपकी CRT में साउंड नहीं आया, सबसे पहले यहाँ के जो सबसे लास्ट वाली सप्लाई है, यहाँ का हमारी सप्लाई से 1516 वोल्टेज आउटपुट करती है। आउटपुट होने के बाद यहाँ सप्लाई आते हुए जंपर के थ्रू आते हुए यहाँ पर अगर 1500 वोल्टेज नहीं मिल रही तो यहाँ से एक जंपर उठाकर यहाँ तक जंपर मारिए, आपका साउंड का प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तब भी नहीं होता है तो फिर आपको स्पीकर का जैक लगा देना। उसके बाद यहाँ पर इस वाले पिन पर टच करके देखना है, क्योंकि ये सिग्नल ऑडियो सिग्नल इनपुट की पॉइंट है, तो हमारे यहाँ पर टच करने पर हमिंग आएगी। इसका मतलब IC सही है। अगर हमिंग नहीं आएगी तो IC को रिप्लेस कीजिए, तो आपका हमिंग आ जाएगी, फिर उसके बाद साउंड भी आ जाएगा। इसके बाद भी नहीं आते तो यहाँ से देखिए, ये जो हमारी मेन प्रोसेसर IC लगी हुई है, यहाँ से हमारे सिग्नल इनपुट इस पर होने के बाद जो आउटपुट वाला पॉइंट है वो अगर प्रॉब्लम कर जाएगा तो आउटपुट सिग्नल नहीं करेगा। तो उसका जो इनपुट वाला सिग्नल यहाँ पर आता है इस वाले पिन पर, या फिर यहाँ से जैक के माध्यम से इस वाले पॉइंट पर सिग्नल आता है ऑडियो सिग्नल, तो यहाँ से एक जंपर उठाकर इस वाले ऑडियो सिग्नल इनपुट वाले पॉइंट पर यहाँ पर जंप कर दीजिए। इसके बाद आपका साउंड आ जाएगा 100%।